आया था तब ये कंटिन्यूटी में एंटीबायोटिक पे था, इनहेलर्स पे था और फिर भी इसका फीवर छूट नहीं रहा था, खांसी जा नहीं रही थी। तो डॉक्टर्स ने बोल दिया था कि निमोनिया का केस है, तो आप इसको एडमिट कराओ और इसकी लगातार वो हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ेगा, क्योंकि इसको वॉमिटिंग भी हो रही थी और बुखार भी काफी हाई ग्रेड था, हाई ग्रेड एंटीबायोटिक चल रही थी। तो फिर उन्होंने साथ में आयुर्वेदिक जब से स्टार्ट किया तो धीरे धीरे उसकी वो मेडिसिन कम होके अभी इसकी वो 1 हफ्ते में हमने सारी मेडिसिन बंद कर दी थी। तो उसके बाद अभी इसको ना तो खांसी हो रही है, ना इसको कफ आ रहा है, ना बुखार हो रहा है। इसको कोई भी एडमिशन की जरूरत नहीं पड़ी और उसका खाना पीना में भी प्रॉपर हो गया और अभी 4 महीने से इसको फीवर भी नहीं आया है। अभी ये आप इनके जो फादर हैं वो खुद बताएंगे पूरी हिस्ट्री। क्या दिक्कत थी, अभी कैसा है ये? अब मैं बिल्कुल सही है, अब इसको कोई दिक्कत नहीं। मैं शाम की बिल्कुल थोड़ी बहुत खांसी रहती है और कोई दिक्कत नहीं। हाँ, तो पहले क्या दिक्कत थी जब आप पहले आए थे 3 महीने पहले? तो इसको डॉक्टर ने बता दिया था कि इसके सांस की प्रॉब्लम है और निमोनिया बिगड़ा पड़ा है। अच्छा, और किसका बोल दिया था निमोनिया बिगड़ा हुआ है? हाँ। और इसकी लगातार आप 3 साल तक आपकी एंटीबायोटिक लगातार चल रही थी जब आप मेरे पास आए थे? एंटीबायोटिक चल रही थी और वो एक पंप भी दिया था इन्होंने। अच्छा, पंप भी दिया था? ओके। तो वो हमने बंद कर दिया था। आयुर्वेद